is head of department of mathematics department, government postgraduate college, Bahawalpur. He is a well-known Pakistan motivational speaker, mentor, teacher, master trainer, and he forbade me not to speak more things. That's why I will not speak more things. So, sir, I request you to come on the stage and he will introduce himself, rest of the things. Give you a round of applause. نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده لو گئے مجھے تعلیم کے شعبے سے اور ہمیشہ میں نے کوشش کی ہے کر بھی رہا ہوں زندگی کا مقصد ہے کہ اس کنٹری کے اندر جتنے بھی جہالت ہے جتنا مجھ سے جو لوگ جڑے ہیں اس کو ختم کر سکیں کوشش ہے نیت بڑی کرنی چاہیے انسان کو ظاہر ہے جتنا بھی اللہ تعالیٰ پھر بعد میں اجر دیں گے وہ نیت اور اس کے مطابق اخلاص کے مطابق دیں گے تو میرے اسٹوڈنٹس بھی کچھ بیٹھے ہوئے ہیں یہ تو میرے لیے اور زیادہ پرائڈ کی بات ہے دستر صاحب میرے امیڈیٹ اسٹوڈنٹ ہیں مل کے مجھے پرسوں بہت خوشی ہوئی علی رضا کو میرے اسٹوڈنٹ ہیں تو ایک انسان کو نا ایک احساس ہوتا ہے خوشی کا جب آپ ایک پودا لگاتے ہیں اور وہ پودا بڑا ہوتا ہے درخت بنتا ہے اس کے سائے میں جب لوگ بیٹھتے ہیں اور اس سے فیض حاصل کرتے ہیں تو یہ انسان کے لیے بہت بلیسنگ ہے اللہ کی تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی بڑی بلیسنگ ہے تعارف میرا یہ ہے جی کہ میں ساتھ ساتھ پڑھانے کے ایک ملٹی اس پہ ہوں کام کر رہا ڈرامہ رائٹر بھی ہوں میرے لکھے ہوئے ڈرامے میرے بچے جو جا کے پرفارم کرتے ہیں مختلف اداروں میں نیب کمپٹیشنز ملتان آرٹس کونسل یا لاہور تک ہم گئے ہیں لمرا تک تو وہاں پہ ہمارے ایوارڈ ونر ڈرامے ہوتے ہیں اس وقت جو کمشنر صاحب ہیں ڈاکٹر احتشام انور صاحب انہوں نے بھی ہمارے ایک دو ڈرامے دیکھے ہیں اور یونیورسٹی میں ہم نے ایک ڈرامہ پچھلے دنوں پلے کیا جس کو ایوارڈ بھی ملا اور خود کمشنر صاحب نے بھی اس کو دیا اس میں میں نے ایک ٹریبیوٹ پیش کیا ہے معاشرے کے اندر جو آنیسٹ پولیس آفیسر کیونکہ ہمارا معاشرہ اگر آج بھی ان حالات کے باوجود قائم ہے تو کچھ لوگ کچھ جو ہیں کچھ ایسی ہستیاں موجود ہیں وہ آپ کے ڈپارٹمنٹ میں بھی ہیں اکثریت ماشاءاللہ موٹر ویز میں بھی ہیں ہر شعبے میں اچھے برے لوگ ہر شعبے میں لیکن ہم نے اچھائی کو پروموٹ کرنا انشاءاللہ جو اچھے لوگ ہیں ان کو ہم نے ہیرو بنانا ہے تو میں نے ایک ڈرامہ لکھا تھا اس کا پرومو میں ابھی آپ کے سامنے دکھانے لگا ہوں جو کہ یونیورسٹی میں تو 1500 لوگوں نے اس کو اپریشیٹ بھی کیا وائس چانسلر اور کمشنر صاحب بھی اس میں موجود تھے پولیس ڈپارٹمنٹ کی کرپشن کا ایک پہلو ہم نے دکھایا ضرور ہے لیکن ایٹ دا اینڈ کیا کہا ہے ایک فقرہ جو کہ مشہور ہوا اور نیب کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر نے اس سینٹنس کو جو کہ میں نے آپ جیسے لوگوں کے لیے لکھا اس سینٹنس کو آ کے اس نے ریپیٹ کیا اسٹیج یعنی یونیفارم میں گاڑی کے نیچے لیٹ کے اپنی یونیفارم کو خرابی کی پرواہ کیے بغیر آپ اس کو ہیلپ آؤٹ کر رہے ہیں تو یہ ایک بڑی بلیسنگ ہے جاب تو ہے ہی ہے لیکن یہ جنت کمانے کا ٹکٹ ہے میں ابھی لیکچر کے اینڈ میں انشاءاللہ یہ ثابت کر کے نکلوں گا کہ نوکری سے ہٹ کے جو آپ کما رہے ہیں اس کا اجر جب اللہ کے ہم آپ پائیں گے تو اس کا کیا جواب ہوگا اس کا کوئی جواب کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے حساب سے عطا فرماتے ہیں دیکھیے انسان کے اوپر ریسرچ ہوئی ہے کہ کچھ لوگ پاگل کیوں ہو جاتے ہیں پاگل خانے میں جو لوگ بھرے ہوئے ہیں مینٹل ڈس آرڈر کا شکار ہیں وائی دا پیپل بیکم اب نارمل اس پہ ریسرچ ہوئی ہے اس کی چند انہوں نے کوالٹیز بتائی ہیں کہ جس جس بندے میں یہ کوالٹیز ہیں ریسرچ سے یہ ثابت ہے وہ ایک نہ ایک دن اب نارمل ہو جائے گا ان میں سن لیجئے جو ڈیلیور نہیں کرتے تو کہتے ہیں جی میری جیب ہے جی اندر ہوئے میرے بینک بیلنس ہے جی ہوئے میری گڈی میری کوٹھی میری میرے بچے میں کسے دے واسطے میں کچھ نہیں کرنا جو بندہ ڈیلیور نہیں کرتا ایک کوالٹی اس میں یہ بھی ہے جو پاگل ہو جانے والے لوگ ہیں ان میں سے ایک کوالٹی یہ بھی ہے کہ وہ دوسروں کو کچھ دینے کا روادار نہیں ہے
दूसरा है जी जो शुक्र नहीं करता, ग्रेटिट्यूड एंड गिफ्ट की अभी बात कर रहे थे तो मैंने कहा मैं एक पॉइंट तो यहां से ले लूंगा आर्यतन के, ग्रेटिट्यूड क्या है, शुक्रगुजारी क्या है। जो बंदा शुक्रगुजारी से आरी है वो कभी खुश नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया अगर हम तुम शुक्र करोगे ना तो मैं तुम्हारी नेमतें बढ़ा दूंगा। उसकी नेमतें बढ़नी भी नहीं है, जितनी नेमतें हैं या तो नेमतें स्टेबल हो जाएंगी, स्टैटिक हो जाएंगी या नीचे जाती जाएंगी। तो नेमतों के छिन जाने से भी अल्लाह से पनाह मांगी गई है ना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया या अल्लाह मेरी नेमतों के छिन जाने से मैं तुमसे पनाह मांगता हूँ। मसलन किसी के पास गाड़ी है तो वो ये शुक्र करेगा तो वो गाड़ी से अच्छी गाड़ी पर भी जाएगा, और ना शुक्री करता रहेगा हो सकता है वो फिर किसी दिन मोटरसाइकिल पे आ जाए। तो शुक्र जो नहीं करते। तीसरे नंबर पे जिनकी जिंदगी का कोई मकसद नहीं होता, बेमकसद लाइफ गुजारे चले जा रहे हैं, बेमकसद ही, कोई आपका ऑब्जेक्टिव कोई नहीं है। जॉब हो गई है लेकिन जॉब के बाद आप डेली बेसिस पे कोई नया मकसद नया तायुन नहीं करते कि यार आज मैंने जाना है फलां जगह पे, फलां ना के मेरा मकसद है वहां पे मैंने क्राइम रेट को कंट्रोल करना। तो डेली बेसिस पे आप एक मकसद बनाए, आपको जिंदगी जीने का हुनर आ जाएगा इंशाल्लाह। चौथा पॉइंट है जो लोगों के बारे में हर वक्त कीना रखते हैं, उससे मेरा रहते यार मैंने मिल जाना किसी दफा, मैंने आज तो 10 साल पहले गाल कटी थी, मैं छोड़ना कोई नहीं। ये हर वक्त अपने अंदर बदले की आग जलती रहेगी, वो आपको जच भला के जला के भस्म कर देगी, उसका कुछ नहीं जाना जी। तो माफ कर दिया करें, माफी देते रहा करें। फिर यही है जो माफ नहीं करते, बदला लेने के तरीकों पर गौर करते रहते। जब आप कभी मुतमइन नहीं होंगे कभी आप खुश नहीं होंगे, और जब आप कभी खुश नहीं होंगे तो आप अपनी ड्यूटी पे आपकी डीलिंग मुतासिर हो। आप जब स्ट्रेस में हैं, अभी सर ने भी बात की, जब आप स्ट्रेस में होते हैं आपके एटीट्यूड में लाजमी फ़र्क आएगा। और जो बंदा हर वक्त अपने ऊपर देखता रहता है कि यार उनके को ले है, उनके को ले है, उनके को ले, वो कभी भी खुश नहीं रहेगा। तो आज से मेरे समेत हम सब ये कोशिश करेंगे इंशाल्लाह कि जो अल्लाह ने हमें दिया है सबसे पहले हम उसका शुक्र अदा करना शुरू कर दें। ठीक हो गया जी, उससे इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपके पब्लिक डीलिंग भी बेहतर हो जाएगी। फिर छोटी छोटी नेकियां हैं सदके की 10 अकसाम, मैं अभी आपके सामने बुखारी शरीफ, तिर्मिज़ी शरीफ, अबू दाऊद, सुनन नसाई, मुख्तलिफ अहादीस की बुक्स में से कलेक्शन है मेरे पास, मैं वो एलेबोरेट करने की कोशिश करता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान दुर्फिशां से निकले हुए लफ्ज़ का एक एक ज़ेर ज़बर पेश गलत नहीं हो सकता। मुझे कई चीज़ें पहली दफ़ा पता चली। सबसे पहली तो है जी अपने भाई के सामने तुम्हारा मुस्कुराना सदका है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। अब मुझे एक हदीस और मिली इसी से रिलेटेड के हदीस में आते हैं कि अगर आप नियत से एक खजूर का दाना सदका करते हैं अपने भाई को तो अल्लाह ताला उसका सवाब बढ़ा चढ़ा के ओहद पहाड़ या उससे ज़्यादा कर, मफहूम है। अब ओहद पहाड़ को मैंने सर्च किया, मैं खुद भी वहाँ विज़िट किया अल्हम्दुलिल्लाह, 2015 में हज का मौका अल्लाह ने अता किया, खुद मैं गया उस जगह। तो वो 7.5 किलोमीटर लंबा, उसको आप गूगल कर सकते हैं, उसकी डायमेंशन लिखिए गूगल पे हर चीज़ आ जाएगी। 7.5 किलोमीटर लंबा और 3,500 फिट ऊंचा पहाड़ है। अब अल्लाह ताला ने एक खजूर के बदले में आपको ये अजर देना ही देना है इंशाल्लाह, अगर हम नियत से करें, कोई इसमें शक वाली बात ही नहीं है। अब इसको कहते हैं मैथमेटिकली एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। अब इसमें मैंने सर्च की, मैंने कहा मैं अपने भाइयों को बेटों को बताऊंगा, यार एक लीनियर ग्रोथ है एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है, इसमें क्या फ़र्क है। तो मैंने मुख्तलिफ वीडियो देखी, सर्च की, तो एक बात मुझे जो नई पता चली वो हैरान कन, अल्लाह के ख़जाने में यार क्या कमाल एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है, हमारी अकल काम ही नहीं करती। उसने कहा जी लीनियर ग्रोथ ये है कि मैं यहां से चलता हूं, ज्यादा से ज्यादा मेरे कदमों के दरमियान डिस्टेंस 2 फुट का, और नॉर्मली
30 कदम चलने के बाद मैक्सिमम मैं प्रिंसिपल साहब के ऑफिस तक चला जाऊं। दिस इज नोन एज लीनियर ग्रोथ, मेरी एक डायरेक्शन में ग्रोथ है, दिस इज नोन एज लीनियर। अब इसे मैं एक्सपोनेंशियल ग्रोथ में आपको डिफाइन करके बताऊं, जो अल्लाह ताला फरमाते कुरान में, वल्लाहु युदाइफु मन यशा, जितना अल्लाह चाहेगा बढ़ा चढ़ा के आपको देगा, और उसमें फिर तो लिमिट ही कोई नहीं है। एक खजूर के दाने पे एक्सपोनेंशियल ग्रोथ ये है भैया कि 30 कदम आप इस अंदाज में चले हैं कि एक कदम आपने उठाया, उसके बाद अगला कदम आप उससे डबल डिस्टेंस पे रखें। फर्ज करो 2 फुट के बाद 4 फुट, 4 फुट के बाद 8 फुट, 8 के बाद 16, 16 के बाद, आपको मालूम है कि 30 कदम के बाद आप कितना फासला तय कर चुके हैं। जितने नॉर्मली आप 1 बिलियन स्टेप्स उठाएंगे, ओनली 30 स्टेप्स में आप उतना फासला तय कर सकते हैं। मल्टी टाइम यू कैन राउंड द अर्थ ग्लोब, आप जमीन का चक्कर लगा सकते हैं 30 टाइम्स, 30 कदम। वो कदम सिर्फ क्या है, लीनियर से एक्सपोनेंशियल हो गए हैं। हैरत की बात कि अल्लाह ताला के खजाने में अजर लीनियर नहीं है, अहदीस से साबित है। खजूर के दाने का सवाब है 7-7.5 किलोमीटर लंबा पहाड़, और ऊंचाई कितनी है 3.5, उसके बाद उससे ज्यादा कितना देते हैं अल्लाह को, हमें नहीं, हमारा जहन, हमारी सोच, हमारी लिमिट्स, हमारा, हमारी जेब, हमारे बैलेंसेस इस बात से बाहर है, हमारी औकात नहीं है, हमारी औकात भी नहीं है। तो एक तो ये हो गई जनाब, एक सदके के हवाले से मैंने आपको, दूसरा यह है कि भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना सदका है। ये सारे आपसे रिलेट कर रहे हैं, ये 100% आपसे रिलेट कर रहे हैं। आप जब रोड पे खड़े हैं, किसी 1 व्हीलर को रोकते हैं, ओ भाई क्या करते हो यार, माँ बाप के इकलौते बच्चे, खुदा का वास्ता है, सारी जिंदगी के लिए अपाहज माजूर हो जाओगे, बच्चे पड़े हुए हैं पिछले 5-5, 7-7 साल से, माँ बाप उनके पैंपर चेंज कर रहे हैं, 20-20, 25-25 साल के लड़के, तो उनको रोकना, ये आप सदका कर रहे हैं, आप मुस्कुरा के मिल रहे हैं, आप सदका कर रहे हैं। भैया आपकी जेब में खजूर नहीं है तो क्या मुस्कुरा के मिलना सदका नहीं, नबी पाक ने फरमाया है ना, आप सदका कर रहे हैं, आपकी ड्यूटी से ऊपर एक बात कर रहे हैं आप, और खड़े खड़े पता नहीं आप क्या सवाब कमा रहे हैं। कितना भाई, 50 आदमियों को आप सुबह से शाम मिलते हैं और मुस्कुरा के मिलते हैं, आपने 50 दफा सदका किया नहीं किया बताएं। ये तो नहीं अल्लाह के नबी ने फरमाया कि सारे दिन में आप 10 दफा मिलेंगे, सदका एक ही मिलेगा। और देने वाले की कमी नहीं है, हम लेने वालों की कमी है। तो एक तो ये हो गया जी, भलाई का हुक्म देना, बुराई से रोकना, ये हम टीचर्स भी, अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, यही हम कर रहे हैं। तीसरे नंबर पे है जी, पत्थर कांटा और हड्डी को रास्ते से हटाना सदका है। एक जवान अभी ये सदका कर रहा था, भाई कोई बस या गाड़ी आके खड्डे में गिरेगी, 25-30 मुसाफिरों की जान का खतरा है, कोई बात नहीं, मैंने वर्दी पहनी हुई है, क्या हो गया। अल्लाह की रजा के लिए उस बंदे ने, भले उसकी SOPs थी या नहीं थी, यार उसने किसी बंदे को नहीं पकड़ा है, उसकी अजमत को सलूट है खुदा की कसम है। उसको देख के मेरा तबीयत खुश हो गई, मैंने कहा यार पाकिस्तान कायम है तो आप जैसे लोगों की वजह से कायम है, अल्हम्दुलिल्लाह। उस बंदे ने ये नहीं किया कि भाई जी और फड़ी ले आए यार मजदूर, उन्हें क्या घंटा लगेगा, बदनी कसी लियाओ जी लियाओ, जाओ कोई प्रोटोकॉल से बाहर निकल जाए, अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए अपने आप को झुका दें, खुदा की कसम अल्लाह आपको बुलंद कर देगा। जो अल्लाह के लिए, अल्लाह के रसूल के लिए झुक गया, अल्लाह ने कभी उसको झुकने नहीं दिया मखलूक के आगे। उस बंदे की इज्जत हो रही है यार, उस बंदे की तो इज्जत हो रही है, उसकी कमी नहीं आई इज्जत में, दूसरों के साथ ये नहीं। तो पत्थर कांटा और हड्डी को रास्ते से हटाना सदका है, इसको जनरलाइज कर लें। कोई पत्थर कांटा हड्डी के अलावा कोई शाख पड़ी है, कोई और चीजें पड़ी हैं, जो ईंट पड़ी है या वो खड्डा पड़ा है, बात वही आ गई, रास्ते से तकलीफ दे चीज हटा दें आप। 1000 बंदा गुजर गया, किसी को परवाह नहीं हुई, अल्लाह ने आपको चुना है यार, इसको हटाओ ना, मैं तुम्हें देना चाहता हूँ। अल्लाह फरमाते मैं आपको देना चाहता हूँ, सदका करोगे तो आपको सवाब होगा। सारों को तौफीक नहीं हुई, ये तौफीक भी किसी किसी को मिलती है, हर बंदा अल्लाह का चुना हुआ नहीं है। याद रखिए, चुने हुए वो बंदे हैं जो दूसरों की रहनुमाई करते हैं और दूसरों को बुराई से रोकते हैं और उनकी मदद करते हैं। 2 बात, रहनुमाई करने वाले वो भी आप हैं,
मदद करने वाले वो भी आप हैं। तो आप तो अल्लाह के चुने हुए बंदे हैं। हर बंदा पुलिस में नहीं आ सकता, हर बंदा आके भी वो औसाफ नहीं पैदा कर सकता जो आप में अल्लाह ताला ने पैदा किए। चलो जी एक और है जी, अपने डोल से भाई के डोल में पानी डालना सदका है। भाई आप पानी की बोतल लेके खड़े हैं, वो तो प्यासा गुजरा है, वो कहते ये पानी ना पिलाओ, तुस आखे यार है पानी लाओ कोई गल। एक ये तो ये इसको जनरलाइज करें, एक बंदे की गाड़ी खराब हो गई है, आप गाड़ी लेके पहुंचे हैं, कह जी हाँ जी की होया, कह जी पता नहीं मैंने तो पता नहीं लग रहा, फैमिली है ना वो जनाब, तुम कहते हो कोई मसला नहीं चेक किया, पता लगा बैटरी का टर्मिनल जरा लूज हो। ये भी वही चीज़ है, अपने डोल अपने तुसी वो तार कड़ी बैटरी दे ला के उन्होंने यार स्टार्ट हो गई, वो तुम सारे रस्ते दवाई देता जाएगा की करे दवाई देते जाए, वो मुफ्त ही जनाब थोड़ा बोनस है, वो तनख्वाह के इलावा है जी, और जरा तनख्वाह के इलावा है ना आपको बचना वही है इंशाल्लाह, वही बचना है। कबर में तो पता चलेगा जब बैंक बैलेंस खुला होगा, और वो लोग कहेंगे ये तो हमने किया भी नहीं था, और कहा जी ये तुमने जो किया था लोगों की खातिर। मुझे एक वाक्या याद आ गया, खलीफा हारून रशीद का वजीर था, वो बड़ा ताकतवर वजीर था और उसके पास पैसे भी थे, माल और दौलत भी थी और ओहदा भी था, बड़ी उसकी सुनी जाती थी। एक दिन ना अल्लाह वालों ख्याल आ गया उन्होंने कि यार बड़ी कर ली है दुनियादारी, छड़ो परे, अल्लाह तौबा करने हैं, साइड पे हो गया आराम नाल किसी जगह पे अलहदा घर घर लेके ना वो अल्लाह ताला की बस नमाज पढ़ रहे हैं, रोजे रख रहे हैं और कुछ भी नहीं और कर रहा ना, छोड़ दिया उन्होंने, कहा जी बस बहुत हो गया मैं, ये तख्त ताज और ये चीज़ें वो चीज़। एक दिन ना ऐसे ख्याल आया, काफ़ी जिंदगी गुजर गई उसकी अल्लाह तौबा में इबादत गुजारी में, ये वाकया मैं आपको डेडिकेट करता हूँ, मैंने ये पढ़ा जी। एक दिन ना उसने ऐसे सोचा कि यार पता नहीं मेरी वो वाली जिंदगी जिसमें मेरे पास इख्तियार भी था, मैं लोगों के काम भी आता था, वो अच्छी थी अल्लाह के नज़दीक, पता नहीं उसका वजन पड़ेगा तवाजुन में जैसे होगा जब क़यामत का दिन, वो ज़्यादा कीमती होगी या ये वाली जो मैं अल्लाह तौबा करता रहता हूँ। उसकी ना आँख लग गई, बाद औकात ऐसे आँख जब लगती है तो क्या देखता है जी अमाल तुल रहे हैं, फरिश्तों ने एक तरफ उसकी वो नेक अमाल वाली ज़िंदगी जिसमें वो अल्लाह तौबा कर रहा है उस तरफ पलड़े में वो अमाल डाल दिए, एक तरफ वजारत वाली ज़िंदगी है वो हल्की है वो भारी है। मीनवाइल एक फरिश्ते ने आके ना उस वजारत वाली ज़िंदगी में एक कोई चीज़ डाली है वो पलड़ा ऐसे। अब वो बड़ा हैरान है कि यार वजारत के दौरान इख्तियार वाली जिंदगी के दौरान मैं केड़ा जो काम किया है जड़ी इस जिंदगी तो भी आगे निकली। वैसे वो सवाल करते तो कहता जी ये वो दुआ है एक बूढ़ी अम्मा की, अभी एक बूढ़ी अम्मा जी का भी दिखाया, जिसका काम आपने बेलौस होके किया था, कोई लालच आपको नहीं था, उस वक्त जब आपके पास इख्तियार था वो आपको एक दुआ दे के गई थी, वो दुआ इस पलड़े में डाली है, वो सारी दूसरी इबादत वाली जिंदगी से भारी हो गई है एक दुआ। तुसी तो सुबह तो शाम पति किन्नी दुआई ले सकते हो, लेंदे भी हो माशाल्लाह आप लेते हैं, मुझे पता है, मैं पर्सनली आप जैसे बहुत सारे बावल नगर आना जाना भी रहता है उधर भी जाता है, जब भी मैं मिला हूँ मुझे खुशी हुई है आप के लिए, मैं मुझे आप जैसे लोगों जवानों से मिलके हमेशा खुशी हुई है, दिल तंग नहीं हुआ कि यार एक किस तरह के लोग। तो इसी तरह इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको और इसमें आगे बढ़ाए प्रोफेशनलिज्म को, आप हमारे पाकिस्तान का मान हैं। उसके बाद एक है जी, सवाब की नीयत से अपने अहलो याल पर खर्च करना सदका, रिज़्क़ हलाल कमा के आते हैं सारा दिन धूप में, जान हथेली भी रखी हुई है और आके बच्चों की तालीम पैसा खर्चा बिल खाने का राशन पूरा कर दें कर दें, हक हलाल दे विच ये सदका है, इस पे भी अल्लाह आपको जो अजर देगा। सहाबी इसके साथ एक वाक्या मैं रिलेट करूँ, सहाबा कराम बैठे हुए थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बैठे तशरीफ़ फरमाए, तो एक सहाबी ना तेज़ी से वहाँ से गुजरे, तो एक सहाबी ने ऐसे ना उनके ऊपर थोड़ा सा तंजी अंदाज में बात की, या रसूलुल्लाह इसको तो हर वक्त रोजी रोटी की पड़ी रहती है, इसको और कोई काम नहीं है। तो आपने फरमाया ऐसा मत कहो, अगर ये रोजी की तलाश में इसलिए जा रहा है कि ये अपने बच्चों को
अपने बूढ़े वालदैन को और अपने आप को दस्त सवाल दराज करने से बचा सके, तो ये अल्लाह की राह में है, ये जिहाद पे है, ये अल्लाह की राह में है। तो ये है हमारा दीन। हमारे दीन ने तो हमारे लिए कोई मुश्किल छोड़ी नहीं है, दीन को तो बड़ी आसानी है। आप ड्यूटी पे जा रहे हैं, आपकी नीयत क्या है? नीयत यही है ना कि रिज़्क़ हलाल के लिए आप जा रहे हैं और आपने अपने बीवी बच्चों को इस काबिल रखना है अल्लाह की मदद से कि वो किसी के सामने हाथ ना फैलाएं, वो अपना सर उठा के जिए। ये सदका कर रहे हैं आप। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैं हदीस का मफहूम बयान करूँ, अपनी तरफ से मैं कोई बात नहीं कर रहा। उसके बाद अच्छी बात मुंह से निकालना भी सदका है। भाई किसी को आपने खैर की बात कर दी, जाते हुए मशवरा दे दिया, वो सदका है। फिर भटक जाने वालों को रास्ता दिखाना सदका है। अब इसके साथ एक और हदीस शरीफ मैं आपको अटैच करके बताऊं कि कोई बंदा आपके पास आ गया, हदीस शरीफ का मफहूम है कि यार फलां जगह पे भाईजान मैंने जाना था, मुझे रास्ते का पता नहीं चलता। आप ऐसे कहें यार आप ऐसे चले जाएं, ऐसे चले जाएं, आगे राइट चले जाएं, राइट से थोड़ा दूसरी गली में राइट, फिर राइट हो जाए, फलां जगह आप पहुँच जाएंगे। जो उंगली ये हाथ की उस बंदे की रहनुमाई के लिए उठी है, अल्लाह को वो इतनी पसंद है कि अल्लाह को जहन्नम की आग उस पर हराम कर देंगे। ये हदीस का मफहूम है। तो वो तो उंगली की बात है, आप तो खुद चले जाते हैं बाग पर, चले जाते हैं कि नहीं चले जाते? आओ यार बाबा जी मैं तुहानू छड गया ना, दो कदमा ते ही है, तुहानू समझ नहीं आएगी, तुहानू पता नहीं लग, छड्डन दे उन। तो जेड़ी उंगली ते जन्म दी अग हराम है, तो जेड़ा बंदा खुद तुर पे है अलहमदुल्ला, उनके वास्ते इंशाल्लाह अल्लाह ताला जन्म दी अग हराम कर दे इंशाल्लाह। ठीक हो गया जी, ये भी इस नजरिए से, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मैं किसी आदमी के लिए एक कदम चलूं मुझे ये ज्यादा अजीज है कि बजाय इसके कि मैं मस्जिद नबी में इत्तेकाफ में बैठूं। तो आप जब चलते हैं किसी आदमी, दिल में ये रखा करें या अल्लाह मैं तेरे को अजर लाऊंगा, मैं इनके को लमना ही नहीं, ना मैं किसी अफसर को लाऊंगा, क्योंकि अफसर भी मखलूक है भाई जी। तो अल्लाह ने जेड़ा देना है वो मैं तुम दस्या तीन कदम वाली मिसाल है, वल्लाहु युदाइब, अल्लाह बढ़ा चढ़ा के देंगे, एक कदम कदम पे आपको देंगे। अफसर कितना दे देगा, ज्यादा इंक्रीमेंट दे देगा, कर लेगा, लेकिन जो अल्लाह ताला देगा वो तो अफसर अफसर को भी अल्लाह दे रहा है, आपको भी अल्लाह देगा इंशाल्लाह। ये एक चीज आ गई। उसके बाद नंबर सात तक हम पहुंचे हैं। नंबर आठ है जी, हर कदम जो नमाज के लिए उठता है वो सदका है। वो हम सब अगर नमाज की नीयत से निकलते हैं, हर कदम पे हमें सदका करने का सवाल। नंबर नौ पे, हर मिलने वाले शख्स को सलाम करना भी सदका है। लो जी पब्लिक डीलिंग आई कि नहीं है? सर ने भी यही गल की थी, भाई अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका, खैरियत से? बस वो अगला बंदा वैसे ही, वो पहली गल है कि अगर वो है भी सही तो मुस्कुराहट, क्योंकि मुस्कुराहट से साइंटिफिकली अब साबित हो रहा है कि तीन तरह के हारमोन्स निकलते हैं, खुशी के हारमोन्स खारिज होते हैं आपकी बॉडी में, डोपामीन है, ऑक्सीटोसिन है, और तीसरा एक और है। वो फौरन आपके ब्रेन में एक ऑर्गन है, जब आप मुस्कुराते हैं तो वो वहाँ से स्प्रे होता है आपके दिमाग में, वो जब स्प्रे होता है वो हार्मोन आपको एक्टिवेट करते हैं, तो वो आपको खुशी देते हैं। आप करके देखें, आप मुस्कुरा के मिलें, खुदा की कसम आपको खुशी मिलेगी। इसकी मिसाल मैंने साइंटिफिकली ये दी है कि जो चीज़ आप दूसरे को देते हैं, खुशी देते हैं, वो आप तक भी आएगी। मिसाल के तौर पर ये क्लैप है, मैंने क्लैप किया, आपने क्लैप किया मेरे लिए, मैंने आपके लिए, क्यों? इसके पीछे लॉजिक है। फिजिक्स कहती है कि ये वेव्स हैं, ये साउंड वेव, ये यहाँ से आपको आवाज़ गई है, मुझे भी आई है कि नहीं आई? ये आवाज़ सिर्फ वन साइडेड नहीं आई, दोनों साइड ट्रैवल किए हैं साउंड वेव्स ने। इसी तरह से एनर्जी वेव्स ने भी ट्रैवल किया है, यानी मैंने आपके लिए क्लैप किया ना, आपको अपने दिल में एक एनर्जी फील हुई है। अच्छा, आपको एनर्जी दे के खुदा की कसम मुझे भी एनर्जी फील हुई है, क्योंकि जो आप दूसरे को देंगे, फितरत का उसूल है, वो पलट के आप तरफ आएगा। आप दूसरे के साथ मुस्कुराहट से मिलेंगे, दुनिया एक गोल है, एक दिन वो मुस्कुराहट आप तक आएगी, ठीक है ना? तो ये एक साइंटिफिकली, आप मुस्कुरा के मिलें, आप शाम को अपनी तबीयत पे देखें, बोझ नहीं होगा। और जिस दिन आपने दो बंदों के साथ हार्श बात की है, डील की है, भले कसूर उनका ही था, आपके मिजाज में भी प्रेशर पड़ेगा पड़ेगा, आपके अंदर भी कहीं ना कहीं मेटाबोलिज्म में चेंज आएगा। तो ये थोड़ा सा करके अगर मुस्कुरा के हम मिलेंगे तो हमारे लिए भी बेहतर है, डिपार्टमेंट के लिए बेहतर है, उसकी रेपुटेशन और बढ़ जाएगी इंशाल्लाह। फिर जनाब सलाम करना सदका है, और सबसे बेहतर सदका आपस में, यह आखिरी पॉइंट है,
आपस में सुलह करवाना है। सबसे बेहतरीन सदका आपस में दो झगड़े हो, आपको भी कई दफा मौका मिलता है जज बनने का, आओ जनाब सुलह कराओ, तो सुलह कराइए तो गल खत्म, पता ही नहीं लगता। ओ जनाब पता लगता, दस दस साल तो लड़ाइयाँ चल रही हैं। वो अल्लाह ताला को ये इतना पसंद है कि सिर्फ एक बंदा एक सुलह कराने में बख्शा जाएगा इंशाल्लाह। तो एक एक नेकी की कदर करें, छोटी छोटी नेकी, अल्लाह तो बख्शने के लिए बहुत तैयार है। अल्लाह को जहन्नम में डाल के अल्लाह ताला खुश नहीं है, राज़ी नहीं है। आखिरी एक हदीस सुना के बात ख़त्म करता हूँ। एक एक नेकी की क्या क्या, क्या वैल्यू है। हदीस शरीफ का मफहूम है कि क़यामत का समा होगा, एक बंदे की एक नेकी जब तुलने लगेंगे, एक नेकी शॉर्ट हो जाएगी। जब एक नेकी शॉर्ट हो जाएगी वो परेशान होगा, उन्होंने कहा जी पता करो कोई आपको नेकी देता है तो दे दे, तो वो उस नेकी को लेकर डिमांड को लेकर अपने बीवी बच्चों बहन भाइयों वालदैन रिश्तेदार दोस्त जो उसके दुनिया में करीब तरीन अजीज़ थे उन सब के पास जाएगा, कहेगा यार एक नेकी का सवाल है वो मुझे दे दो यार, मेरा काम बन जाएगा। वो कहेगा जाओ भी जाओ, वो एक नेकी हमारी शॉर्ट हो गई तो हम कहाँ से पूरी करेंगे, वो इनकार कर देंगे। फिर एक बंदा वहाँ अकेला बैठा होगा परेशान, वो देखेगा भाई खैर है परेशान, कहेगा यार मेरा ये मसला है, मुझे कोई भी अपनी एक नेकी भी देने को तैयार नहीं। वो कहेगा अच्छा यार मेरे पास तो है ही एक नेकी, आप ऐसा करो यही नेकी ले जाओ, मेरा तो काम वैसे भी नहीं बनना है, एक नेकी से क्या बनना है, तो आपका तो काम बन जाएगा। वो खुशी खुशी वो नेकी लेकर आएगा और उसमें वो डाले, अल्लाह ताला को तो पता है हर चीज़ का, अल्लाह ताला फरमाएंगे हाँ भाई ओ भाई नेकी तुम कहाँ से ले आए। उन्होंने कहा जी वो उधर एक बंदा बैठा हुआ उससे मैं नेकी ले आया। उन्होंने कहा जी उसको ले आओ, वो ले आएगा। उन्होंने कहा जी हाँ जी आपने नेकी इसको दी है। हाँ जी मैंने दी। क्यों दी है? जी मुझे इस पर तरस आ गया, मुझे इस पर रहम आ गया है, ये बड़ा परेशान था। अल्लाह फरमाएंगे आज से आज के दिन मुझसे बड़ा कोई रहमान रहीम है, जा तो भी इसके साथ। अल्लाह तो बख्शने के खुदा की कसम बहाने ढूंढते हैं और आपके पास तो बख्शिश वाली ड्यूटी है, आप तो खड़े खड़े दिन में इतनी नेकियां कमा जाएंगे इंशाल्लाह कि आपको तो अल्लाह ताला हो सकता है बगैर हिसाब के। ये तो यार बगैर हिसाब के गया बंदा एक नेकी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है एक रास्ते थे कोई तकलीफ दे चीज हटाना, तकलीफ दे चीज हटाने वाले को अगर नीयत ये है कि अल्लाह मुझसे राजी हो जाए, अगर अल्लाह बख्शने पर आए तो इसी पर बख्श देगा इंशाल्लाह कि मेरी मखलूक के लिए ये बंदा। इसमें से 10 मैंने पॉइंट्स बताए हैं, सिर्फ एक हकूकुल्लाह का है कि नमाज के लिए चलने वाले, बाकी 9 के 9 मैं सर्च कर रहा था, 9 के 9 हकूकुल इबाद के हैं। वो अल्लाह को क्या जरूरत है कि यार उस बंदे से वो बंदा मिले मुस्कुरा के अल्लाह का अल्लाह जी तन में बख्श देता, कमाल नहीं अल्लाह दी रहमत का कमाल नहीं। तो बात यह है कि आज से मैं अपना सबसे ज्यादा कोशिश करूँ, मैं खुद सीखने वाला हूँ, आपकी मेहरबानी मोहब्बत है, मैंने आके यहाँ आपसे बहुत कुछ सीखा है। एसपी साहब के बारे में मुझे पता चला, बड़े नाइस आदमी हैं। जब मुझे इन्होंने बताया, डीएसपी साहब से थोड़ी देर मुलाकात हुई, इन अफसरों से भी मेरी ये 10 बस्तक गुजारिश है कि सर ये भी करते हैं आप, करते होंगे, लेकिन आपके लिए भी मैं कि आप भी इनको औलाद की तरह से अप्रिशिएट करें, करते होंगे बिल्कुल करते, इनका हौसला बढ़ जाता है, ये बच्चे हैं ये औलाद है। और वमा मलकत ईमान, वो अल्लाह ताला के नबी ने फरमाया जो आपके ज़ेरे नगर उनसे हुस्न सलूक करें, तो गलती है तो सरफ़ नज़र करें, किसी को कलम की मार न दें। लेकिन आप दोनों की रेपुटेशन तो मुझे पहले भी पता है, इतनी अच्छी है रेपुटेशन कि मैं आपके पास खुद हाजिर होऊंगा, दोबारा उधर मिलूंगा आपसे आज। तो अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। बात ज़रा लंबी हो गई है यार, अगर आपको माइंड ना कीजिएगा, क्योंकि बात जब मेरे दिल में थी मैंने कहा सारे ये पब्लिक डीलिंग और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को रिलेट करें ना, खुदा की कसम ज़िंदगी का कोई पहलू छोड़ा ही नहीं है उस वह हसना से बाहर। बस इसको देखना है यार, आपका मान है, आप हमारा मान है, और बाकी स्टूडेंट्स की तरफ से हम कोशिश कर रहे हैं, इस मुल्क के अंदर जहालत के ख़िलाफ़ हम जंग कर रहे हैं, क्राइम के ख़िलाफ़ आप जंग कर रहे हैं, हमारी कोशिश है जहालत दूर हो करके क्राइम रेट ख़त्म करें, आपकी कोशिश है इंशाल्लाह कि यार क्राइम के खिलाफ सरकोपी करके क्राइम रेट ख़त्म करें। और माशाल्लाह इस रोड के ऊपर 90% कम हो गया क्राइम रेट, आपको सलूट है सर इस मामले में। और पुलिस डिपार्टमेंट से मेरा वैसे बड़ा, मेरे लंगोटी हैं, मेरा बचपन का बड़ी है जो है ना बख्तियार साहब, एसपी साहब, वो मेरा बचपन के दोस्त हैं, इस वक्त एसपी इन्वेस्टिगेशन है भागलनगर, किसी दौर में हम मैट्रिक में 84 ग्रुप में इकट्ठे पढ़ते रहे, उम्मीद है वो उनको जानते होंगे। तो इज़ अ वेरी नाइस अफसर, तो
बस उनसे ताल्लुक है, इस वजह से आपसे ताल्लुक हो गया। तो कोई बात अगर नागवार लगी हो तो माजरा चाहता हूँ। थैंक यू।